हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू सस्ती दुकान ऑनलाइन। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में ये एक ऑर्डर रिटर्न आया है फेयर डिलीवरी। कस्टमर ने ऑर्डर कर दिया और उसने रिसीव नहीं किया। फर्स्टली मैं आपको इसका ऑर्डर शिपिंग लेबल दिखाता हूँ। ये फ्रेंड्स शिपिंग लेबल है और उसके ऊपर ये ऑर्डर नंबर मेंशन है। ये देखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद ये इसकी कंडीशन आप देख लें। ये बड़ी सिंपल सी है जिसकी पैकिंग मैंने की थी। ये इसकी इनवाइस थी। फ्रेंड ये इनवाइस देखिएगा, 12,124 की। 27 जून का ये ऑर्डर था। ये भी हमारी वेस्ट हो गई। उसके बाद ये बेसिकली ये था जो और पैकेज था। ये वाईफाई एनईआर रिकॉर्डर का था। एनईआर रिकॉर्डर होते हैं ना जो, ये वो था। ये देखिएगा, ये प्रेस हुआ हुआ बिल्कुल ही, वेट से प्रेस हो गया है। तो इसको मैं एक बार ओपन करता हूँ। इसके साथ फ्रेंड्स ये इसका डॉक्टर था, ये कार्ड था और ये प्रोडक्ट थी। तो देखते हैं कहाँ तक प्रोडक्ट हमारी सेफ आई है कि नहीं आई। इसमें ऑप्शन होती है कि आप इसमें, ये मैंने अपनी शॉप का लगाया था इस पे। ये ऑप्शन होती है, आप एसएसडी ड्राइव भी लगा सकते हैं इसमें। 256 की लगा लें, 512 की लगा लें। और इसमें ये ऑप्शन होती है टीएफ कार्ड की। ये आप टीएफ कार्ड भी लगा सकते हैं जिसको माइक्रो एसडी कार्ड कहते हैं। और ये इसकी एचडीएमआई केबल है, ये इसकी एनवीआर पोर्ट है कैट 6 की, ये इसकी यूएसबी की। और ये फ्रेंड्स इसकी अडॉप्टर की केबल पोर्ट है। अभी मैं अडॉप्टर को ओपन करता हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, ये इसका अडॉप्टर है। अडॉप्टर का काफ़ी ज़्यादा छोटी साइज़ है इसका, तो मैं इसको लगाता हूँ और आपको ये चेक करवाता हूँ। ये फ्रेंड्स ऑन हो चुका है और ठीक है फ्रेंड्स, ये ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारी आज की वीडियो थी। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह फिर किसी नई वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।